मेरे सभी दोस्तों के पास कोई ना कोई गाड़ी है, मेरे पास तो एक स्कूटर भी नहीं है। वो सब पूजा कर रहे हैं, मुझे भी गंगा मैया की पूजा करनी चाहिए। माँ मेरी मदद करो, माँ मुझे भी एक स्कूटर दिला दो। मेरे सारे दोस्तों के पास कोई ना कोई गाड़ी है, माँ मेरी भी सुन लो। माँ जय गंगा मैया तेरी जय हो, जय हो, जय हो गंगा मैया। वाह माँ तुम कितनी अच्छी हो, सबकी सुनती हो। जय गंगा मैया। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो।